बिलासपुर एयरपोर्ट पर पहली फ़्लाइट लैंडिंग। आज ट्रायल फ़्लाइट का लैंडिंग हुआ बिलासपुर एयरपोर्ट पर। बहुत शानदार माहौल, लगभग 1000 लोग इस फ़्लाइट का स्वागत करने के लिए मौजूद। प्रशासन के सारे अधिकारी यहाँ मौजूद हैं। बिलासपुर एयरपोर्ट बहुत सुंदर एयरपोर्ट बनाया गया है, जहाँ से 1 तारीख को नियमित विमान सेवा बिलासपुर इलाहाबाद दिल्ली और बिलासपुर जबलपुर दिल्ली के लिए संचालित हो रही है। थैंक यू।